everyone, once again welcome back to our channel. Today we are going to discuss a topic on advertising and personal selling, that is what advertising. The definition of advertising is any paid form of non-personal presentation and promotion of ideas, goods and services through mass media such as newspaper, magazines and televisions or radio by an आइडेंटिफाइड स्पॉन्सर. सो ये तो डेफिनेशन एडवर्टाइजिंग की. अगर आपको उसको डिटेल में पढ़ना है तो डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक को क्लिक कर सकते हैं. फुल वीडियो इसके ऊपर आ चुकी है एंड द डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक गिवन है. लिंक पे जाके आप इस चैप्टर का, इस टॉपिक का पूरा डिटेल में पढ़ सकते हो एंड उसमें मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है. एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड इफ़ यू आर न्यू दिस चैनल प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड बाय बाय. सी यू सुपर सून.